Hello everyone, this is Naman. I am back with another video after so long time. And in this video, I am reviewing the Redmi 4. And I know there are tons of videos which is uploaded already on YouTube reviewing the Redmi 4. But I have something new from these videos. So please do watch this video and please like and share my video and do subscribe and press the bell icon for the next good and awesome videos. So let's get started. So the special part of this video is that I am reviewing this phone after 1 month. I've used this phone like 1 month, more than 1 month. So this will be good to me that I will give you a genuine review for this budget segment phone. So let's start. We will start with the specification. The specification of this phone is written by a 9:4 full screen display, as you can see, HD plus display, and the battery power is 3300 mAh, and with the metal body 2.5D curved glass, and octa-core processor is Snapdragon 450 with Adreno 506. So this phone came in three variants. First is 7999 with 2GB of RAM and 16GB of internal. And second variant is 8999 with 3GB of RAM and 32GB of ROM. And third variant is 10999 with 4GB of RAM and 64GB of internal storage. So this variant is 8999, which means 3GB of RAM and 32GB of internal storage. So I will start with the processor and memory. So this is the processor है वो around 450 Snapdragon का है जो बहुत ही अच्छा है, like it's work very charm and it have Adreno 500 506, and जो gaming performance इसके वो भी बहुत ही अच्छी है, like I played the PUBG games, you can say I regularly play PUBG games, and so it is very smooth and it runs very smooth and it works like a very charm. If we talk about the camera and video recorder, so it have 12 megapixel of rear camera, 12 megapixel rear camera, or 5 megapixel ka front camera hai. Front mein bhi LED flash hai, but wo usko selfie beauty bolte hain, aur rear mein bhi LED flash hai. So ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है, अराउंड अगर आप बजट फ़ोन चाहते हैं 7-8 हज़ार तक में, तो ये फ़ोन मेरे हिसाब से सबसे अच्छा रहा है. क्यों अच्छा है? बिकॉज इट गिव्स यू अ प्रीमियम बिल्ड इन द सेंस कि ये इतना बजट फ़ोन है, 7-8 हज़ार में ये सबसे अच्छा फ़ोन है, और ये आपको प्रीमियम फील देता है क्योंकि इसमें कर्व्ड ग्लास लगा हुआ है 2.5D जिसको ये बोलते हैं, और जो 16:9 का रेशो रेशो आ रहा है स्क्रीन का वो भी ये लोग दे रहे हैं. तो अगर आप ये फ़ोन लेते हैं तो आपको कोई ऐसा महसूस नहीं होगा कि ये कोई बजट फ़ोन है और ये कोई कोई सस्ता सा फ़ोन है. आप लाइक यू विल बी हैप्पी आफ्टर बाइंग दिस फोन. आई एम टू. सो आई विल शो यू आई हैव नॉट रिमूव दिस स्टिकर, आई डोंट नो व्हाई, एंड दिस इज़ द फोन. बिल्ड क्वालिटी आप देख चुके हैं. एंड ओके, सो आई हैव इंस्टॉल्ड MIUI 10 this phone because I want to know the speed of this phone. When I install the MIUI 10 in this phone works very fast. It's very fast because the MIUI 10 is very fast. It's a beta ROM. So its performance is very good and I have removed the screen and its animation. The buttons are also removed, so I can control it and it works very flawlessly. So in my opinion, this phone is a very good phone. तो कॉलिंग का इसकी अगर बात करें तो कॉलिंग के नेटवर्क्स बहुत अच्छे हैं और स्पीकर बहुत अच्छा है इसका. अब माइक में आवाज़ बहुत क्लियर आती है इसकी. और अगर बात करते हैं बटन्स की, तो बटन्स भी क्लिकेबल हैं और बहुत रिस्पॉन्सिव फ़ोन है. मुझे बहुत अच्छा फ़ोन लगा है 7000-8000 रुपये के अंदर में. अगर आप ये फ़ोन लेना चाहते हैं तो इसका सेकेंड वर्जन लीजिए जो मैंने लिया है 8999, क्योंकि ये भी फ़ोन सबसे अच्छा है. और इसका 10999 वाला फ़ोन मत ले, क्योंकि वो इतना भी वो नहीं है कि आप उसमें इतना 11000 रुपये फंसाएंगे. तो दिस प्राइस विल बी गुड, 8999 विल बी फाइन, अराउंड 9000.
अगर इसके गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो मैं आपको पबजी गेम खेल के बता देता हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ चलता है। मेरे को अभी तक आई डोंट फेस एनी काइंड ऑफ लैग इन द गेम। ये गेम बहुत हैवी है बट उस हिसाब से बहुत अच्छा काम करता है, तो बजट सेक्शन में ये बहुत अच्छा फिट होता है एज अ गेमिंग गेमिंग फोन ऑल्सो। अगर बैटरी लाइफ की बात करें तो बैटरी लाइफ कम है एज कम्पेयर टू अदर फोन्स लाइक रेडमी नोट 4 और वाई 2 के हिसाब से, बट 3300 बैटरी आपको दिन भर, मेरे को दिन भर ये चल जाती है। लाइक अगर हम इसको सिर्फ कॉलिंग और म्यूजिक वगैरह के लिए यूज़ करते हैं तो दिन भर आराम से इसकी बैटरी चल जाएगी, बैटरी चल जाती है। और अगर बात करें परफॉर्मेंस की तो परफॉर्मेंस इसकी काफ़ी अच्छी है, जैसे मैंने आपको पबजी गेम खेल के बताया कि परफॉर्मेंस में कोई शिकायत नहीं है। एम आई के फ़ोन की सबसे मेन प्रॉब्लम होती है हीटिंग, तो ये फ़ोन अभी तक 1 महीने में बिल्कुल हीट नहीं हुआ है, बहुत नॉर्मली काम करता है। और इसका म्यूज़िक प्लेयर भी चेंज हो गया है MI UI 10 का, बहुत से छोटे छोटे चेंजेज आए हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं MI UI 10 पर वीडियो बनाऊँ तो प्लीज़ कमेंट पे ज़रूर लिखिएगा, मैं उसको ज़रूर बनाऊँगा। और ये है मेरा रेडमी नोट 4 पे रिव्यू। अगर एक बार बहुत अच्छा है, आप इसको ले सकते हैं विदाउट एनी डाउट। अगर आप अपने के लिए पापा के लिए लेना चाहते हैं तो ये फ़ोन के लिए बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। बस इसका सिर्फ एक ही कॉन मुझे लगता है, वो है इसका स्क्रीन, जो 720p है, 1080p नहीं है, बट पैसों के हिसाब से इट इज़ वेरी नाइस अबाउट द बजट सेगमेंट एंड परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है इस फोन का। एंड अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो इस फ़ोन का मैं कंपैरिजन या तुलना अपने रेडमी फोर से करूँ तो मैं वो भी कर सकता हूँ। आई हैव रेडमी 4 2, सो इट विल बी लाइक रेडमी 4 वर्सेज रेडमी 5। स्क्रीन का अंतर है, तो इफ़ यू वांट द रिव्यू बिटवीन रेडमी 4 एंड रेडमी 5 प्लीज़ कमेंट करिए। एंड थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, सी यू नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय, पीस।